وعلي محمد وأجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام قال السلام عليك يا فاطمة فقلت وعليك السلام قال إني عجد في بدني ضعف فقلت له أؤيذك بالله يا أبقاه من الضعف فقال يا فاطمة إيتيني بالكساء اليماني فغتيني به فأتيته بالكساء اليماني فغتيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلعلأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فجره فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت عليك السلام يا قرة عيني وصمرة فؤادي قال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا رسول الله أتحزن لي أن أكون معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد قبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إنك ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء قال السلام عليك يا أبطاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء
فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومى بيدي اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأزهب عنهم الرجس وتحررهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه وقال عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مزحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبتي هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال أمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وعبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه فقال أمين جبرائيل يا ربي أتعزن لي أن أحبط إلى الأرض في أكون معهم ثابتا فقال الله نعم قد أذنت لك فحبت الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيعة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أزم لي أن أدخل معكم فهل تعزن لي يا رسول الله فقال رسول الله فقال وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فهبت الأمين جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوهى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل بيتي ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه وقال علي لأبي يا رسول الله أخبر لي ما لجلوسنا تحت الكساء من الفضل عند الله وقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجية ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا مغربينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فجر وقال علي إلى الله خذنا وفعت شيئتنا ورب الكعبة اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فجر وقال النبي الثانية يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومهبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله همه إلهي آمين ولا مغموم إلا وكشف الله غمه إلهي آمين ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته إلهي آمين وقال علي إذا والله فزنا فسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا
في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل صدره اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل صدره اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل صدره حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي انزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله وسلم تسليما ولعنة الله على اعدائهم اجمعين من الجن والانس من الاولين والاخرين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى ابائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم أما بعد قال رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم حسين مني وأنا من الحسين أحب الله من أحب حسين صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم Respected brothers and sisters, Assalamun Alaikum wa rahmatullah. Thank you very much for joining. Aaj ye hamari 10 lecture series ka teesra lecture hai. Kal ke lecture mein humne jo hai racism ke bare mein dekha tha, differences ke bare mein dekha tha ki kis tarah Karbala hame ye lesson deta hai aur in larger sense, in bigger picture Islam hame ye lesson deta hai ki humko kisi bhi tarah ka difference logo ke beech mein nahi karna hai. कोई काला है, कोई गोरा है, कोई मोटा है, कोई पतला है, कोई नाटा है, कोई लंबा है, ये सब डिफरेंसेस इस्लाम मना करता है करने से. इस्लाम कहता है कि, और करबला से हम ये लेसन लेते हैं कि कोई भी हो, कैसा भी हो, सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है वो तक्वा है, यानी कि परहेजगारी है, यानी कि अल्लाह के बनाए हुए कानून को सही से फॉलो करना. आज जो हम लेसन करबला से सीखने की कोशिश करेंगे वो है ह्यूमैनिटी, यानी कि इंसानियत, एंड लव फॉर ऑल, और सबके लिए मोहब्बत. साथ ही साथ हम देखेंगे कि करबला किस तरह से एनिमल राइट्स को जो है इंपॉर्टेंस देता है. एनिमल राइट्स दुनिया में आज बहुत लोगों का एक कंसर्न है जो लोग रेस करते हैं. करबला ने हमें एनिमल राइट्स का भी लेसन दिया है. आइए देखते हैं किस तरह जो है करबला हमें एनिमल राइट्स का लेसन देता है. जनाबे हुर बिन यजीद अर रियाही, ये यजीदी आर्मी के एक कमांडर थे कूफा में. उबैदुल्लाह इब्ने जियाद मलऊन ने जो है जनाबे हुर बिन यजीद अर रियाही को एक छोटी सी फौज लेकर भेजा और कहा कि आप जाके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रास्ता रोके और उनको जो है आगे बढ़ने न दें. इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मक्के से निकल चुके थे, जनाबे मुस्लिम इब्ने अकील के लेटर जो हमने फर्स्ट लेक्चर में पढ़ा था, याद है? हाँ, तो वो लेटर आने के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मक्के से निकले और कूफे की तरफ आ रहे थे, जहां रास्ते में उनको जनाबे मुस्लिम की शहादत की खबर मिली. थोड़ा सी जब आगे आए तब जनाबे हुर बिन यजीद अर रियाही ने जो है उनका रास्ता रोका. जब जनाबे हुर का लश्कर और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का काफिला आमने सामने आ रहा था तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सहाबा ने दूर से देखकर कहा कि कुछ नजर आ रहा है. तो स्टार्टिंग में दिखा नहीं, फिर कहा कि नहीं, ये तो जो है जो आर्मी है उनके जो स्पियर्स है, जो भाले होते हैं ना ऐसे, जो ऐसे पॉइंटेड होते ऊपर से, ये स्पियर्स है वो है जो दिख रहे हैं. तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि हम जो है एक माउंटेन के आगे खड़े हो जाते हैं, माउंटेन को अपने पीछे रखते हैं ताकि हम जो है एक ही साइड से जो इनको फेस कर सके और चारों तरफ से जो है हम घिर न जाए. जनाबे हुर बिन यजीद अर-रियाही आए और उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आए. तब जोहर का वक्त हो रहा था.
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जनाब हुर से कहा आप नमाज पढ़ाएंगे, जनाब हुर ने कहा मैं किस तरह नमाज पढ़ा सकता हूं जबकि आप शख्सियत हमारे बीच मौजूद है जिनकी माँ फातिमतुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है। ये वो एक रिस्पेक्ट थी जनाब हुर बिन यजीद अर-रियाही में जो जनाब जहरा सलामुल्लाह अलैहा की थी। जस्ट टू नोट, जनाब हुर बिन यजीद अर-रियाही का मतलब ये नहीं कि वो यजीद के बेटे थे, नहीं नहीं नहीं, जनाब हुर के वालिद का नाम भी यजीद था, लेकिन जनाब हुर जो है अहले बैत अलैहिस्सलाम से दुश्मनी नहीं रखते थे, लेकिन एक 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 लेवल ऑफ रिस्पेक्ट उनके लिए था। वो अपने दिल में कभी भी अहले बैत से उस तरह दुश्मनी ही नहीं रखते थे, उस तरह की इस तरह की नहीं, दुश्मनी ही नहीं रखते थे अहले बैत अलैहिस्सलाम से जिस तरह दुश्मनी उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद हो या यजीद हो या दूसरे जो मुआविया या जितने भी जालिमीन के दिल में जो अहले बैत के खिलाफ नफरत थी, जनाब हुर के लिए नफरत नहीं थी। वो सिर्फ एक कमांडर थे, उनको उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने ऑर्डर दिया और वो जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मिलने आए। जनाब हुर को उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने सिर्फ इतना कहा था कि इमाम हुसैन का रास्ता रोकना है और उनको कूफा आने नहीं देना है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जोहर की नमाज पढ़ाई और उसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक छोटी सी तकरीर के लिए खड़े हुए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं जो है आप लोगों की दावत पर आया हूं, मैं जो है खुद से इराक नहीं आया, आप लोगों ने मुझे दावत दी और आप लोगों की दावत पर मैं इराक आया हूं। अब इन सबसे पहले जब जनाब हुर का लश्कर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के काफिले को रोकने आया, तब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने देखा कि उनके सिपाहियों की जो हालत है, उनके जो सोल्जर्स की हालत है, वो मतलब वो लोग प्यास से ऐसा है कि अभी जो है उन्हें मौत आ जाएगी। और साथ ही साथ इंसान तो इंसान, जो उनके घोड़े थे, जो उनके जानवर थे जिस पर वो सवार होकर आए थे, उनकी भी प्यास से जबानें बाहर लटकी हुई थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कुछ नहीं सोचा कि ये कौन है, कहां से आए, इनका क्या इरादा है, कुछ नहीं। सबसे पहले बाबल हवाई जबल फजल अब्बास को कहा कि जितना पानी हो काफिले में, क्योंकि वो टाइम पे क्या था कि जब वो निकलते थे एक जर्नी पे, तो वो टाइम पे जो है कुछ ऐसा व्हाट्सएप तो नहीं था कि ऐसा फेसबुक तो नहीं था कि पोस्ट कर दिया कि बाबा पानी नहीं है, ये नहीं है, ये एमिनिटीज नहीं, सब लेकर चलना पड़ता था, इंटरनेट तो था नहीं, राइट, बराबर। सो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो है, और उस जमाने में जितने काफिले ट्रैवल करते थे वो लोग जो है पूरा प्रोविजन लेके साथ में चलते थे, टेंट लेके चलते थे, खाना पीना प्रोविजन पूरा लेके चलते थे, पानी का बहुत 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 सारा, बिकॉज डेजर्ट से ट्रैवल करना होता था तो कई कई किलोमीटर तक जो है पानी का जो है कोई ऑप्शन नहीं था, बॉटल्स नहीं मिलती थी उस जमाने में, कुएं से जो है उनको पानी निकालना पड़ता था या नहर जो बहती थी उससे पानी लेना होता था। तो पानी के जो है ऐसा सप्लाईज लेकर जो है उस जमाने में जो कारवांस थे, काफिले थे, वो चला करते थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा काफिले में, कारवान में जितना पानी है वो सबको जो है जनाब हुर इब्ने यजीद अर-रियाही के साथ जितने लोग आए उन सबके लिए खोल दिया जाए। और खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से यजीदी लश्कर को पानी पिलाया। इमाम हुसैन, किसी ने कहा कि बाबा ये तो दुश्मन है या आपको रोकने आए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, ये पानी का हक अल्लाह की तरफ से है और किसी भी इंसान या जानवर से रोका नहीं जा सकता। उसी तरह उन्होंने किया जिस तरह उनके वालिद अमीरुल मोमिनीन इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने जंगे सिफीन में किया था, जब मुआविया के लोगों ने इमाम अली अलैहिस्सलाम पे पानी बंद किया, उनकी फौज ने फिर से कैप्चर किया, उनकी फौज चाहती थी कि मुआविया की फौज को पानी न दे, लेकिन इमाम अली अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, अगर जंग भी लड़नी है तो फेयर मींस के साथ लड़नी है, पानी बंद कर नहीं लड़नी है। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने सबके लिए पानी खोल दिया, पानी कहा किसी को रोक टोक नहीं। उसी तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने न सिर्फ इंसानों को बल्कि अपना, मतलब सोचो डेजर्ट में तुम ट्रैवल कर रहे हो, तुम पानी किसी और को दे दोगे तुम क्या करोगे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कुछ नहीं सोचा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ख्याल में सिर्फ और सिर्फ ह्यूमैनिटी यानी इंसानियत और एनिमल के राइट्स थे। इमाम अलैहिस्सलाम ने सारे लश्कर को पानी पिलाया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सारे घोड़ों को भी जो है पानी की सबील की।
ये करबला का जो दर्स है जो हमें मिलता है कि हमें लोगों के दूसरे लोगों के बारे में भी सोचना है, हमें ये नहीं देखना है कि वो कौन से रिलीजन से है, कौन से मजहब से है, कौन से थॉट प्रोसेस से है। अगर किसी को बेसिक ह्यूमन नेसेसिटी चाहिए जैसे कि पानी है, कपड़े है, खाना है, ये सब जब हम बांट रहे हैं तो हम जो है ये ना देखें कि कौन ले रहा है हमसे। जब जब अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वालों में ये एक बहुत अच्छा है कि हम जो है माहे अज़ा में जगह जगह पर सबील खोलते हैं, जगह जगह पर नियाज तकसीम करते हैं जुलूसों में। अनफॉर्चुनेटली इस साल जो है इस बीमारी की वजह से हम जो है नियाज उस तरह से जुलूसों में तकसीम नहीं कर पाएंगे, जुलूस नहीं कर पाएंगे, लेकिन जब हम जुलूस करते हैं तब हम देखते हैं कि किस तरह जो है हम नियाज जब तकसीम करते हैं तो ये नियाज तकसीम करते वक्त हम नहीं सोचते हैं कि सिर्फ जो है अहले बैत के चाहने वाले खाएं या सिर्फ शिया खाएं, दूसरे मजाहिब के लोग भी आते हैं, दूसरे रिलीजन के लोग भी आते हैं। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दस्तरखान हर किसी के लिए खुला है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नियाज हर किसी के लिए अवेलेबल होती है। जुलूसों में जब हम बांटते हैं कई लोग दूसरे मजाहिब से, दूसरे रिलीजन से भी आकर जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नियाज का शरबत पीते हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नियाज को जो है खाते हैं। तो ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का लेसन है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की टीचिंग है, करबला की टीचिंग है कि किसी भी इंसान को या किसी भी जानवर को बेसिक नेसेसिटी जो है वो उनसे रोकी नहीं जानी चाहिए। लेकिन जिसने ये लेसन दिया, जिसने जो है हमें ये सिखाया कि बेसिक नेसेसिटी को जो है हमको नहीं रोकना है, वही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को करबला में 3 दिन भूखा और प्यासा शहीद किया गया, वही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जो है करबला में पानी रोका गया। जब जनाब हुर बिन यजीद अर-रियाही को यह पता चला कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जो है कत्ल करने का प्लान है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की साजिश है, तब जो है जनाब हुर बिन यजीद अर-रियाही ने जो है ये डिसाइड किया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आर्मी को ज्वाइन करें। जनाब हुर बिन यजीद अर-रियाही ने जो है जब उनको पता चला कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ये लोग कत्ल करने का प्लान बना रहे हैं, शब आशूर वो बहुत बहुत ज्यादा डिसीजन में कंफ्यूज थे, उनके भाई ने आके उनको पूछा कि मैं आपको अजीब हालत में देख रहा हूं। जनाब हुर ने कहा मैं अपने आप को जन्नत और जहन्नम के बीच में पा रहा हूं। उन्होंने अपने भाई को लेकर गए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जहां खेमे लगे थे वहां खेमों के पास ले गए और अपने उनके भाई से कहा कि देखो क्या आवाजें आ रही है, और कौन सी आवाज आती इबादतों के अलावा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के छोटे छोटे बच्चों के अल अतश यानी हाय प्यास की आवाज आ रही थी। जनाब हुर अपने आप को संभाल ना सके, रोजे आशूर आया, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना एक खुतबा दिया और जनाब हुर बिन यजीद अर-रियाही चल पड़े इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लश्कर की तरफ। उनके भाई ने पूछा कहां जा रहे, कहा मैं जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मिलने जा रहा हूं। उनका भाई उनको ज्वाइन किया, उनके उनका बेटा उनको ज्वाइन किया, उनका गुलाम जो है उनको ज्वाइन किया और ये छोटा सी काफिला यजीदी आर्मी की तरफ से निकलकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के छोटे सी लश्कर की तरफ आया। जनाब हुर बिन यजीद ने कहा कि मैं जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को फेस नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं ही था जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को घेर कर करबला लाया। जनाब हुर ने कहा कि मेरी आंखों पर पट्टी बांध दो, मेरे हाथों को बांध दो इस तरह के जिस तरह कैदी को बांधा जाता है और मुझे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में ले जाओ। अचानक जब ये छोटा सा काफिला चल रहा था, जनाब हुर के बेटे ने जोर से कहा अल्लाहु अकबर। जनाब हुर ने आंखों पे पट्टी बांधी, कहा क्या हो गया? कहा जनाब अली अकबर हमारे इस्तकबाल के लिए, हमारे वेलकम के लिए आ रहे हैं। कुछ देर और गुजरी, बेटे ने फिर से जोर से चिल्ला अल्लाहु अकबर। जनाब हुर ने कहा अब क्या होगा? कहा बाबल हवाए जबल फजल अब्बास कमरे बनी हाशिम हमारे इस्तकबाल के लिए आ रहे। उसके बाद जनाब हुर के बेटे ने एक जोर से चीख मारकर कहा अल्लाह अकबर। जनाब हुर ने पूछा अब क्या हुआ? कहा खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हमारे इस्तकबाल के लिए आ रहे। जनाब हुर ने अपने आप को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कदमों में गिरा दिया और कहा मौला क्या मेरी माफी हो सकती है, क्या मेरी मगफिरत हो सकती है, क्या इस गुनहगार इस खताकार इस सिनफुल पर्सन को कभी माफ किया जा सकता है?
जनाब हुर को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उठाया और कहा, ए हुर, तुम आजाद हो इस दुनिया में भी और अगली दुनिया में भी, उसी तरह जिस तरह तुम्हारी मां ने तुम्हारा नाम हुर रखा है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए हुर, मैंने भी माफ किया और मेरे परवरदिगार ने भी माफ किया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए हुर, आप, कुछ रवायत में जनाब ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने कहा, कुछ रवायत में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए हुर, आप उस वक्त पर हमारे मेहमान बनकर आए हैं कि हम आपको जो है कुछ दे भी नहीं सकती। ये दिस इज लव एंड ह्यूमैनिटी ऑफ अहलुल बैत। ये अहलुल बैत की इंसानियत है कि ऐसे मौके पर कि दुश्मनों में घिरे हुए हैं, 3 दिन के भूखे और प्यासे हैं, फिर भी अगर कोई मेहमान आ रहा है तो वो जो है इंसानियत दिखा रहे और कह रहे हैं, सॉरी, वी हैव नथिंग टू ऑफर, वी आर वेरी सॉरी। जनाब हुर ने कहा, मौला, मैं जो है अपनी गलती को सुधारना चाहता हूं, मुझे जंग की इजाजत दीजिए। जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम हमारे मेहमान हो, तुमको कैसे इजाजत दे? जनाब हुर ने कहा, अच्छा, मेरे बेटे को इजाजत दीजिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जनाब हुर के बेटे को इजाजत दी। बहुत शुजात के साथ जनाब हुर के बेटे ने जंग की और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की राह में शहीद हुए। जब आखिरी वक्त पहुंचा, उन्होंने जोर से चिल्लाया कि ए बाबा, मदद को आइए। जनाब हुर से तेज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दौड़े और जब जनाब हुर पहुंचे तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ऑलरेडी जनाब हुर के बेटे का सर अपने जानू पर रखे हुए थे, अपने पैर पर रखे हुए थे। जनाब हुर ने चाहा कि उनकी बॉडी को ले जाए, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा, ए हुर, क्या कोई बूढ़ा बाप अपने जवान बेटे का लाशा उठाता है? मैं कहूंगा, मौला, कुछ सिर्फ असरे आशूर तक की बात है कि जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम शहीद हो रहे थे और उन्होंने अपने आखिरी वक्त में आपको सलाम किया, अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्ला, और उस वक्त आप अकेले थे। मौला, क्या कोई बूढ़ा बाप अपने जवान बेटे का लाशा उठाता है? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यकीनन फरमाएंगे कि ये एक इम्तिहान है जो मेरे परवरदिगार ने मुझ पर नाजिल किया है। जनाब हुर अपने बेटे के बाद जनाब हुर ने भी जो है एक बहुत बेमिसाल जंग लड़ी और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की राह में शहीद हुए और उनके सर पर एक जख्म लगा था जिस पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी माँ फातिमतुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का सिला के हाथ से सिला हुआ रूमाल जो है उनके सर पर बांधा। यकीनन जनाब हुर एक मग़फ़िरत की मिसाल है, एक मिसाल है कि इंसान भले कितना भी गुनाह कर ले, लेकिन अगर सच्चे दिल से तौबा करे और फिर से सच्ची राह पर आ जाए तो अल्लाह जो है गफूर रहीम है और बड़ा माफ़ करने वाला है। ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون। आइए इन्हीं आंसुओं के साथ दुआ करें कि अल्लाह वली आसर हुज्जत खुदा इमाम ज़माना अज्जल अल्लाह ताला फरजहु शरीफ के ज़ुहूर में ताजील करे, हम सब को उनके नासिरीन में शुमार करे, इस बीमारी को जल्द से जल्द इस दुनिया से ख़त्म करे, हम सब को करबला से सीखे हुए दर्स पर अमल करने की तौफीक अता करे और इंशाअल्लाह सारे मुमिनीन और मुमिनात के लिए इस दुनिया और आखिरत की बेहतरी हो। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकअल्लाह मेरी माँ सैयदा, मेरा बाबा अली, मेरा भाई हसन, हमी है पंजतन, मेरी क्या है खता, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ, तू मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, मेरे नाना ने कलमा सिखाया और कुर्रा ने तुमको सुना, या मेरे नाना ने कलमा सिखाया और कुर्रा ने तुमको सुना, या क्या मैं नाना का साया नहीं हूँ,
हूँ क्या नबी का नवासा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंदी करते हो पा का मोहम्मद का प्यारा नहीं वो मदीना जहाँ मेरा घर है और मस्जिद में उस घर का दर है, वो मदीना जहाँ मेरा घर है और मस्जिद में उस घर का दर है, क्या मैं उस घर में खेला नहीं हूँ, क्या मैं उस घर में खेला नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंदी करते हो आनी क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, मैं जो पानी का भी मांगता था क्यों तड़पती थी माँ मैं समझा, मैं जो पानी का भी मांगता था क्यों तड़पती थी माँ मैं समझा, पासे असगर के जाता नहीं हूँ, पासे असगर के जाता नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ। السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوفيين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا مولاي وابن مولاه، السلام عليك يا غريب الغربة، السلام عليك يا سلطان يا أبا الحسن علي بن المطرزة ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا سالم الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريف القرآن، السلام عليك يا مولانا صاحب العصر والزمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه، घर ही में बिछा दो फर्श हजार، घर में बिछा दो फर्श हजार، मौला को देना है पुरसा، मौला को देना है पुरसा، कि बस मौला